ओरिएंट बेल टाइल्स स्टूडियो से आप देख रहे हैं एबीपी न्यूज। नमस्कार, मैं हूं प्रतिमा मिश्रा। दिन की हर बड़ी खबर के साथ आइए शुरू करते हैं भारत की बात। शुरुआत उन खबरों से जिन पर विस्तार से करेंगे चर्चा। मध्य प्रदेश में जहरीले सिरप से 20 बच्चों की मौत पर मुख्यमंत्री मोहन यादव की संवेदनशीलता का विश्लेषण आज आपके लिए हम करने वाले हैं। आपको दिखाएंगे मौत के सवाल पर क्यों गुस्सा हुए सीएम। मध्य प्रदेश का हेल्थ सिस्टम किस कदर बीमार है, आज कैमरे पर इसका रियलिटी टेस्ट हम करने वाले हैं। हम आपको दिखाने वाले हैं कि मोहन राज में इलाज देने वाला सिस्टम ही बीमार पड़ा है। अखिलेश यादव आज रामपुर में आजम खान से मिले तो पेन साथ लेकर क्यों गए? क्या इस पेन से 2027 वाली स्क्रिप्ट लिखने की तैयारी है? ये खबर भी आपके लिए होगी। और हर दिन की तरह रात 8:30 बजे आप मेरे साथ देखेंगे स्पेशल रिपोर्ट चिराग में कितनी आग। तो आइए शुरुआत करते हैं और आज सबसे पहले बात संवेदनशील मुख्यमंत्री मोहन यादव की बात करेंगे। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव की संवेदनशीलता मध्य प्रदेश से लेकर दिल्ली तक के सियासी गलियारों में चर्चा का विषय बनी हुई है। मध्य प्रदेश में जहरीले सिरप से अब तक 20 बच्चों की मौत हो चुकी है। हर दिन बच्चों की मौत का एक नया मामला सामने आ रहा है। आप कहेंगे कि 20 बच्चों की मौत के बाद मुख्यमंत्री मोहन यादव आखिर क्या कर रहे हैं? जवाब है कि वो संवेदनशीलता दिखा रहे हैं। सियासी संवेदनशीलता कैसी होती है वो बताने की जरूरत नहीं है। बच्चों की मौत को लेकर अगर मीडिया उनसे सवाल पूछ रहा है तो मुख्यमंत्री मोहन यादव गुस्सा दिखा रहे हैं, झल्ला रहे हैं। 20 बच्चों की मौत पर जिम्मेदारी कौन लेगा? इस सवाल के जवाब में मुख्यमंत्री मोहन यादव इसे कल की बात बताकर मीडिया को आंखें दिखा रहे हैं। मुख्यमंत्री की संवेदनशीलता का विस्तार से विश्लेषण करने से पहले आपको उनका बयान सुनवाते हैं। अरे भाई, ये हो गए ना भी, कल की बात आप आज मत लाओ, उसको आज की बात करो ना यार। यहाँ पर मेरी बात तो सुनो भाई, तुम तो समझदार हो। मैंने कल आज वहाँ जा कर के जितनी प्रकार से हो सकता है वो सब करा है। हम आज अपने पूरे दिन की बात करें, आप बात मान के चलिएगा, सरकार ने हर विषय का मौके पे जा कर के, यहाँ तक कि बड़ा आपको जानकारी होगी कि हमारे अपोजिशन की पार्टी के अध्यक्ष जी घर घर नहीं जा पाए, वो एक जगह बिठा के बात कर रहे हैं। हम तो हर एक के घर घर गए क्योंकि हमारी संवेदनशीलता है। हमारे लिए ये एक औपचारिकता कर्मकांड नहीं, इसलिए बेहतर से बेहतर हो सकता है। हमने कार्रवाई भी की, बाकी काम भी किया। तो मुख्यमंत्री मोहन यादव का बयान आपने सुना। अब इस संवेदनशीलता भरे बयान के शब्दों पर थोड़ा गौर कीजिएगा। जब मीडिया ने जहरीले सिरप को लेकर सवाल पूछा तो सीएम ने कहा, कल की बात आज मत लाओ। मेरी बात सुनो भाई, तुम तो समझदार हो। हम तो हर एक के घर घर गए क्योंकि हमारी संवेदनशीलता है। हमारे लिए औपचारिकता कर्मकांड नहीं है। माननीय मुख्यमंत्री जी, ये कौन सी बात हुई? क्या ये सब करने से प्रदेश के सीएम के तौर पर आपकी जिम्मेदारियों की पूर्ति हो गई? महोदय, किस मुखमंडल से आप ये सब बातें कर रहे हैं? अरे आप राज्य के मुखिया हैं, आप सिर्फ पीड़ित परिवारों को सांत्वना देने का काम करेंगे? भाई, ये काम तो बाकी लोग भी कर रहे हैं। आपसे उम्मीद की जा रही है कि आप जहरीले सिरप से हुई मौतों के जिम्मेदारों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करें। आप कह रहे हैं कि हम घर घर जाकर संवेदनशीलता दिखा रहे हैं। ये भी कह रहे हैं कि कल की बात आज मत लाओ। रुकिए, आपको एक रिपोर्ट दिखाते हैं, फिर हम बताएंगे कि संवेदनशीलता होती क्या है। अरे भाई, ये हो गए ना भी, कल की बात आप आज मत लाओ, उसको। मौत आपके लिए कल की बात हो गई? क्या आप इतनी जल्दी भूल गए कि आपके राज्य में 20 बच्चों ने जहरीला सिरप पीकर दम तोड़ा है? चलिए कोई नहीं, आप बड़े लोग हैं, आप बच्चों की मौत भूल सकते हैं। इस बच्ची के माता पिता वो मौत कैसे भूलेंगे? बताइए, कल तक जिस बच्ची की अटखेलियों से घर का आबाद रहता था, आज वहां मौत का मौसम पस रहा है। अभी कुछ दिन पहले की बात थी जब 2 साल की योगिता अपनी नन्ही नन्ही नादानियों से अपने माता पिता के चेहरे पर मुस्कान ला रही थी। वो योगिता आपके सरकारी अस्पतालों का जहरीला सिरप पीकर मौत की नींद सो गई। सीएम साहब जानते हैं उसके आखिरी शब्द क्या थे? पापा घर ले चलो। अब इस तस्वीर को देखिए। ये तस्वीर 7 साल की मासूम अतिया खान की है।
अतिया के माता पिता के पास बस उसकी तस्वीर बची है, क्योंकि अतिया तो जहरीला सिरप पीकर उनसे दूर जा चुकी है। मुख्यमंत्री जी, मध्य प्रदेश में तो अतिया को इलाज तक नहीं मिला। माता पिता किसी तरह इलाज के लिए नागपुर लेकर गए, लेकिन बच्ची की जान नहीं बच सकी। उसको फीवर आ रहा था, चक्कर आ रहे थे, उल्टियां आ रही थी, शरीर में लुस्तपन था। 2 अस्पताल में लेके गए, पर उन्होंने बाहर की बाहर लौटा दी कि ये केस बहुत ज़्यादा बिगड़ चुका है, आप इसे मेडिकल कॉलेज ले जा लीजिए। अभी ये सब देखकर भी क्या आप यही कहेंगे कि कल की बात है आज मत लाओ? अरे भाई ये हो गए ना भी, कल की बात आप आज मत लाओ उसको। मध्य प्रदेश का छिंदवाड़ा वो जिला है जहां सिरप से सबसे ज्यादा मौत हुई है, इसलिए यहां घटना की तपिश ज्यादा देखी जा रही है। बुधवार को समाजवादी पार्टी ने स्वास्थ्य मंत्री राजेंद्र शुक्ला के खिलाफ प्रदर्शन किया। राजेंद्र शुक्ला का पोस्टर जलाया और जमीन पर चिपकाकर उस पर गुस्सा दिखाया। मध्य प्रदेश के अंदर सरकार पिछले कई सालों से पदस्थ है, लेकिन किसी भी प्रकार की स्वास्थ्य में किसी भी प्रकार की सुविधाएं नहीं, हर तरफ भ्रष्टाचार है। तो जिसी को लेकर आज समाजवादी पार्टी ने बालवी चौक में राजेंद्र शुक्ला का वो किया है और उनसे इस्तीफे की मांग की है। और अगर आने वाले समय में राजेंद्र शुक्ला इस्तीफा नहीं देते हैं तो आने वाले समय में समाजवादी पार्टी उनका पिंडदान भी करेगी। आरोपी कंपनी जो दवाई बनाने वाली कोल्ड ड्रिंक बनाने वाली कंपनी है, उसके ओनर को गिरफ्तार करने के लिए छिंदवाड़ा से पुलिस की टीम चेन्नई और कांचीपुरम पहुंच चुकी है और कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जा रही है। हमारे सबकी सामूहिक जवाबदारी है। मैं अपने पक्ष के लोगों से भी और प्रतिपक्ष के लोगों से भी कहना चाहता हूं कि चुनाव तो 5 साल बाद आता है, लेकिन चुनाव के बीच में हमारी परस्पर समझ भी बढ़ी रहे, सहानुभूति भी रहे और एक दूसरे की जानकारी के आदमी सकारात्मक आलोचना का कोई बुरा नहीं मानता है। मुख्यमंत्री जी रुकिए, कुछ और तस्वीरें देखते जाइए। देखिए आपके राज्य में हेल्थ सिस्टम की क्या हालत है। आपके राज्य की ड्रग टेस्टिंग लैब खुद बीमार होकर आईसीयू में पड़ी है। आप देखिए इसके अंदर क्या मशीनरी है। ये जो लैब है, इस मशीन के अंदर, ये इस वैन के अंदर आपको दिखाई दे रही है, जो कि अब किसी काम की नहीं है, जो कि अब कंडम स्थिति में यहाँ पर पड़ी हुई है, जिसका कोई इस्तेमाल हो नहीं रहा है। ये ऐसी हालत में खड़ी हुई है जिसका अब कोई उपयोग नहीं है। इतना सब कुछ देखने के बाद भी आप यही कहेंगे कि कल की बात आज मत लाओ? अरे भाई ये हो गए ना भी, कल की बात आप आज मत लाओ उसको। तो मुख्यमंत्री जी, आपने 20 बच्चों की मौत पर अपनी संवेदनशीलता तो दिखा दी। अब हम आपको बताते हैं कि संवेदनशीलता का असल मतलब होता क्या है। एक राज्य में सरकारी सिरप पीने से 20 बच्चों की मौत का मतलब क्या होता है। एक राज्य के सीएम के तौर पर आपकी संवेदनशीलता होनी चाहिए थी कि जैसे ही बच्चों की मौत का पहला मामला सामने आया, आप फौरन इसके जिम्मेदारों के खिलाफ कड़ा एक्शन लेते। उल्टा आप सवालों से भाग रहे। आपकी संवेदनशीलता यह होनी चाहिए थी कि पहला मामला सामने आते ही स्वास्थ्य विभाग के लापरवाह अधिकारियों को बर्खास्त कर दे। आप कह रहे हैं कि कल की नहीं आज की बात करो। आपकी संवेदनशीलता यह भी होनी चाहिए कि इतनी बड़ी चूक कैसे हुई, फौरन इसकी पूरी जांच करवा दें। आप कह रहे हैं कि मैंने एक एक घर जाकर मुलाकात की है। आपकी संवेदनशीलता यह होनी चाहिए कि पीड़ित परिवारों को न्याय का भरोसा देते। आप कह रहे हैं कि विपक्षी पार्टी के अध्यक्ष पीड़ितों के घर जाकर नहीं मिले। वैसे आपको संवेदनशीलता दिखाने की जरूरत नहीं है। हम समझ रहे हैं कि आप सियासत पे काफी बिजी हैं। आपकी तस्वीरें ही आपकी व्यस्तता का बखान कर रही हैं। तस्वीरें क्या, हमारे पास एक वीडियो भी है जिसमें आपके खिलाफ आपके ही राज्य के एक धर्मगुरु की शिकायत है। वो भी कह रहे हैं कि उनके बुलाने पर आप वक्त देकर भी उनसे मिलने नहीं पहुंचे। शायद आपके पास समय नहीं होगा। गौर करने वाली बात यह है कि मध्य प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री यहां जरूर पहुंचे थे, क्योंकि वो 20 बच्चों की मौत से शोक में जो है। आप मुख्यमंत्री तक बात पहुंचाए। मुख्यमंत्री का आना था, लेकिन क्या पता उनकी इच्छा कुछ बाधा रही होगी, कुछ काम आया होगा। हमने तो कोई बात करी नहीं। तपन जी भाई साहब ने बात करी थी, हमने निमंत्रण भी नहीं दिया। निमंत्रण तपन वोमिक जैन ने दिया। नहीं, अभी जोड़ने की जरूरत नहीं है, कोई जरूरत नहीं है जुड़ने की। जिनके पास 2 घंटे ऐसे सेवा प्रकल्प में नहीं है, तो ऐसा व्यक्ति हमारे मंच में नहीं चाहिए, चाहे कोई भी हो, कोई भी हो, हमको नहीं चाहिए। वो आपको राजनीति करना होगा, हम तो भगवान की नीति कर चलने वाले लोग हैं। जिनको राजनीति करना, वो परिक्रमा करे, प्रशंसा करे।
उनको जोड़ने के हमको यहाँ से आपको उनको नमन करते हैं, आपको आने की जरूरत नहीं है। मेरी माँ भगवती बैठी है। अरे महाराज जी, हम आपके बच्चे हैं, आपसे तो माफी मांगते रहेंगे। हम तो राजकाज में आपने काम पर लगाया, अब ये तो आप जानो, आपने आपस फंसाई तो आप निपटते रहो। अब आप खुश रहो या नाराज, ये सब आपके सिर पे है, हमको क्या मालूम। आप ही तो आशीर्वाद दे तो आगे बढ़ो, आगे बढ़ो। आप आगे बढ़ाओ, बोलो दूसरे किसके पास जाना। और आप नाराज रहो या खुश, आप सदैव आशीर्वाद देते रहोगे, इस उम्मीद के साथ मैं बात नहीं कर रहा हूँ। मध्य प्रदेश में ये तो गनीमत है कि मुख्यमंत्री और सरकार मान रही है कि खांसी के सिरप से बच्चों की मौत हुई है। इससे उलट बीजेपी शासित राज्य राजस्थान की भजनलाल सरकार तो सिरप से मौत मानने को तैयार तक नहीं है। राजस्थान सरकार अभी जांच में बिजी है। प्रदेश के भरतपुर और सीकर जिले में खांसी का सिरप पीने से बच्चों की मौत हुई है, लेकिन सरकार शायद इन्हें छिपाने की कोशिश कर रही है। ऐसे ये दवाई लेके सो गया, 3 बजे लगभग उसको चेत हुआ, मम्मी ने 2 घूंट पानी की पिलाते, फिर वो वापस सो गया। अब 5 बजे जैसे सब बच्चे उठते हैं स्कूल में जाने के लिए, उसको भी उठाया गया, तो वो उठा नहीं, बेहोशी अवस्था में निकला। इस पे जो है ना कार्रवाई होना चाहिए, केसी संस पे कार्रवाई होना चाहिए, इस पे भारी जुर्माना होना चाहिए। मैंने दवाई लेके वहाँ से और घर आ गया, खांसी की दवा दे दी उसके लिए, घर पे खाट पर आराम करने सो गया, तो उसके बाद बेहोशी हो गया, मतलब जगह ही नहीं था वो। दवाई लाई डिस्पेंसरी पे 2 रुपये साथ लेके गई, ये पैसे लुटारा के गोदी में लगा के बेड पे सो रहो, यानी कि सो को दूध पिला के यानी सुबह दी होगी, तो गैर वो सेगोगा ना वो सही ना करोगा दवाई के पीछे। अब कोल्ड ड्रिफ कफ सिरप के मामले में WHO की भी एंट्री हो गई है। WHO ने कफ सिरप पर स्पष्टीकरण मांगा है। इसी के साथ वक्त इस खबर पर सोशल मीडिया के ओपिनियन का है, तो यूजर्स लिख रहे हैं कि इस देश में यह साबित हो चुका है कि किसी की भी जान की कोई कीमत नहीं है। आप सरकार के लिए मात्र एक नंबर है। छोटी छोटी शिकायतों में घरों पर बुलडोजर चलाने वाली सरकार 20 मासूम बच्चों की मौत पर कहां छिपी है। मध्य प्रदेश में बच्चों की मौतों से भी सरकार की आंख नहीं खुल रही। तो ये इस खबर पर सोशल मीडिया का नजरिया है। हमारी दूसरी खबर अखिलेश यादव और आजम खान की उस सियासी मुलाकात से जुड़ी है जिसने यूपी की राजनीति में करंट पैदा कर दिया है। आज समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने रामपुर जाकर पार्टी के वरिष्ठ नेता आजम खान से मुलाकात की। दोनों की मुलाकात कुछ शर्तों और आजम खान की नाराजगी की खबरों के बीच हुई है। इससे पहले अखिलेश यादव ने आजम से साल 2022 में उस वक्त मुलाकात की थी जब आजम खान अस्पताल से डिस्चार्ज होकर आए थे। हालांकि इसके बाद अखिलेश ने सीतापुर जेल में भी आजम खान से मुलाकात की थी, लेकिन इसकी तस्वीर सामने नहीं आई थी। आजम खान 23 सितंबर को सीतापुर जेल से बाहर आए थे। इसके 16 दिन बाद आज अखिलेश यादव आजम खान से मिलने उनके आवास पर पहुंचे, लेकिन इस मुलाकात से पहले आजम खान की शर्तों ने एक बहस की भी शुरुआत कर दी। इन शर्तों के पीछे आजम की नाराजगी है या दबाव वाली पॉलिटिक्स, इस पर आगे बात करेंगे। उससे पहले उन सवालों पर आते हैं जो इस मुलाकात के बाद ट्रेंड होने लगे। सवाल है कि बंद कमरे में अखिलेश और आजम खान के बीच क्या बात हुई? क्या अखिलेश यादव आजम खान की नाराजगी दूर कर पाए? सवाल यह भी कि समाजवादी पार्टी के 2 सबसे बड़े नेताओं की इस मुलाकात के मायने क्या हैं? क्या यह मुलाकात साल 2027 विधानसभा चुनाव की तस्वीर बदल सकती है? अखिलेश और आजम खान की इस मुलाकात की अहमियत आप इसी से समझ सकते हैं कि समाजवादी पार्टी के साथ साथ सत्ता पक्ष की भी इस मुलाकात पर निगाहें टिकी हुई थी। समाजवादी पार्टी के 2 सबसे कद्दावर नेता अखिलेश यादव और आजम खान आज पुराने गिले शिकवे दूर कर शर्तों के साथ मिले। अखिलेश यादव रामपुर पहुंचे तो आजम खान ने भी गर्मजोशी के साथ उनका स्वागत किया। अखिलेश यादव को लेकर के पुलिस सुरक्षा में आजम खान के घर पहुंचा गया है। आप देख सकते हैं अखिलेश यादव कार में बैठे हुए हैं। अखिलेश यादव को लेकर के सुरक्षा कर्मी जो है वो आजम खान के घर पहुंच गए हैं। अखिलेश यादव यहां पर पहुंच चुके हैं। अखिलेश और आजम की ये सियासी मुलाकात बहुत कुछ कह रही है, भविष्य की राजनीति का संकेत दे रही है, अटकलों पर विराम लगा रही है, सत्ता पक्ष को भी जरूर बेचैन कर रही है। वैसे बेचैन तो आजम खान ने अखिलेश को भी कर दिया था जब इस मुलाकात से पहले शर्तों की लिस्ट जारी कर दी थी। शर्त यह थी कि वो सिर्फ अखिलेश यादव से मुलाकात करेंगे।
तंजीम फातिमा, अब्दुल्ला आजम भी अखिलेश से नहीं मिलेंगे। कोई दूसरा नेता या व्यक्ति मेरे घर में नहीं आएगा। बस मुझसे ही मिलेंगे और उनसे ही मिलूंगा, किसी से नहीं। और ये मेरा हक भी है और उनकी लायकमंदी। आजम खान पार्टी से नाराज बताए जा रहे हैं और इसकी टीस वो वक्त वक्त पर जाहिर करते रहे हैं। आजम के नाराज होने के भी दो मुख्य वजह हैं। पहली वजह यह है कि रामपुर सीट से आजम खान अपने करीबी को लोकसभा चुनाव लड़वाना चाहते थे, लेकिन अखिलेश यादव ने मोहिबुल्ला नदवी को उतार दिया था, जो आजम खान के विरोधी खेमे के माने जाते हैं। दूसरी वजह यह है कि आजम खान के जेल जाने के बाद समाजवादी पार्टी ने उनकी सुध नहीं ली। आजम खान ने खुद कहा कि ईद के दिन मेरी पत्नी अकेली रोती रही, किसी ने हालचाल तक नहीं पूछा। मुलाकात के बाद अखिलेश आजम खान की नाराजगी पर तो कुछ नहीं बोले, लेकिन 2027 का जिक्र करते हुए मजबूत जड़ों की बात जरूर कही। वो बहुत पुराने नेता हैं, गहरी जड़ें और उतना ही गहरा उनका साया भी हम लोगों के साथ हमेशा रहा है। पॉलिटिकल परिवार आदरणीय आजम खान साहब पे सबसे ज्यादा केस लगे हैं और इतना तकलीफ परेशानी किसी को नहीं पहुंचाई गई होगी जितनी आदरणीय आजम खान साहब और उनके परिवार को पहुंचाई गई है। 2027 में सरकार बनने जा रही है। मुलाकात के बाद आजम खान ने भी मीडिया से बात की और कहा कि कोई नाराजगी नहीं है। क्या लगता था सर, जिस तरह से कयास लगाए जा रहे थे कि आजम खान साहब आपसे नाराज है काफी, मैंने आपसे नाराजगी दूर हो पाई? आदरणीय आजम खान साहब हमारे पुराने ये आपको सूचना मिली कहाँ से? मैं नाराज हूं। ये आपकी सूचना है। अखिलेश यादव भी जानते हैं कि आजम खान उनके लिए कितने जरूरी हैं। लालू यादव की तरह मुलायम सिंह यादव की MY समीकरण की सियासत तो आजम खान के भरोसे ही फली फूली थी। आजम जो चाहते हैं वो करा ही लेते हैं। इस बार भी आजम खान मुझे ऐसा लगता है कि कुछ बड़ा कराना चाहते हैं। फूंक फूंक के कदम रख रहे हैं, अच्छी स्ट्रेटजी बना रहे हैं, एक चक्रव्यूह रच रहे हैं। उस चक्रव्यूह के बीच में अखिलेश को लाने की कोशिश कर रहे हैं। आजम खान को अपने वजूद को साबित करने में बहुत मशक्कत करनी है, बहुत ज्यादा ताकत लगानी पड़ेगी, क्योंकि बहुत कुछ बदल चुका है जितने दरमियान वो जेल में थे। इस मुलाकात से मैसेज क्लियर है। यूपी में 2027 की बिसात अखिलेश को चाहिए आजम खान का साथ। अखिलेश और आजम खान की मुलाकात करीब 1.5 घंटे चली। इस मुलाकात से कई सियासी मायने भी निकले। अखिलेश का रामपुर जाकर आजम से मिलना उनकी नाराजगी दूर करने की कोशिश मानी जा रही है। हालांकि आजम कह रहे हैं कि नाराजगी की खबर गलत है। आजम के समाजवादी पार्टी छोड़ने और BSP में जाने की अटकलें लग रही हैं। इस मुलाकात से अखिलेश ने मैसेज दिया है कि आजम खान समाजवादी पार्टी में ही रहेंगे। अखिलेश ने मैसेज देने की कोशिश की है कि पार्टी में आजम खान की उपेक्षा नहीं होगी और फैसलों में भी उनका अहम रोल होगा। अखिलेश की आजम से मुलाकात मुस्लिम समुदाय को भी एक मैसेज है। समाजवादी पार्टी के 2 सबसे बड़े नेताओं की मुलाकात के बीच आज BSP की बात करना भी जरूरी है। कल लखनऊ में BSP शक्ति प्रदर्शन करने वाली है। बहुजन समाज पार्टी के संस्थापक काशीराम की कल 19वीं पुण्यतिथि है, जिसको लेकर लखनऊ में भव्य तैयारियां की गई हैं। इस कार्यक्रम से पहले BSP ने कहा है कि राशन नहीं शासन चाहिए। हालांकि BSP के इस कार्यक्रम से ठीक एक दिन पहले अखिलेश ने आजम खान से मिलकर उन अटकलों को विराम दे दिया, जिसमें कहा जा रहा था कि आजम BSP में जा सकते हैं, जिस पर अब जमकर सियासत हो रही है। दो क्रांतिकारियों की, 2 नायकों की मुलाकात है। वो ये मुलाकात है जो भारत के लोकतंत्र को, जमहूरियत को और मजबूत और गहरा करे। अखिलेश यादव और आजम खान की मुलाकात स्वाभाविक नहीं है, मजबूरी की मुलाकात है। 27 का चुनाव सामने है, नहीं तो इतने दिनों तक जेल थे। अखिलेश यादव का जो व्यवहार था लोगों ने देखा है। वो जेल में चले गए, पहले भी जेल में गए, फिर जेल से बाहर आए। वो तब भी एक साथ रहते थे, आज भी एक साथ हैं। हम इससे कोई खास तौर पर नहीं देते। उन लोगों के लिए जवाब है जो भ्रामकता फैला रहे थे कि आजम खान जी दूसरी पार्टी में जा रहे हैं, आजम खान जी अखिलेश यादव से नाराज हैं। किसी से भी मिल सकते हैं उसमें, और उसमें इसको कोई भी, हर आदमी को मिलने का अपना हक है। और लेकिन ये मिलन पहले जब जेल में थे तब होना चाहिए था, बहुत देर हो गया। आजम खान साहब से मुलाकात का मायने ये है कि बहुत दिनों तक उनके साथ अन्याय हुआ है। एक तो अस्वस्थ भी हैं और उनका इलाज चल रहा है, तो मिलना बहुत जरूरी था हमारे राष्ट्रीय सचिव का।
ना टूटने वाला हूँ ना झुकने वाला हूँ, और डरता तो भाई मैं किसी से नहीं हूँ। जितनी ताकत करो मत, जुल्म सहो मत, जीना है तो मरना सीखो, कदम कदम पर लड़ना सीखो। अगर मैं लड़ता नहीं तो उन विपरीत परिस्थितियों से बाहर नहीं निकलता। एनडीए का नेतृत्व तय है, नियत तय है, नीति तय है, कोई नाराज नहीं है, कोई गड़बड़ नहीं। पहले भी हल निकालते रहे, आज भी हल निकल जाएगा, कोई परेशानी और कोई दिक्कत नहीं। इस सम्मान से समझौता करके कब कौन रहा है किसी भी गठबंधन में। वो गाना सुना ना आपने, जिगर मां बड़ी आग है। कुछ वैसे ही तेवर एनडीए गठबंधन के लिए बेहद जरूरी चिराग पासवान के भी नजर आ रहे हैं। लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के अध्यक्ष चिराग पासवान बिहार विधानसभा चुनाव में सीट शेयरिंग के मुद्दे पर मानने को तैयार नहीं है। ऐसी खबरें हैं कि चिराग पासवान इस बात पर अड़ गए हैं कि उन्हें एनडीए 36 से 40 सीटें दे, जबकि गठबंधन चिराग को 22 से ज्यादा सीटें देने को तैयार नहीं है। धर्मेंद्र प्रधान, विनोद तावड़े और चिराग पासवान के बीच हुई मुलाकात की तस्वीरें मंगलवार की हैं, जब दोनों के बीच पूरे 50 मिनट की बातचीत हुई, लेकिन कोई हल नहीं निकला। खबरों के मुताबिक चिराग न सिर्फ 36 से 40 सीटें मांग रहे हैं, बल्कि अपनी पसंद की सीटों के लिए अड़े हुए हैं। आज ही चिराग पासवान के पिता रामविलास पासवान की पुण्यतिथि है और इस मौके पर चिराग ने लिखा, पापा कहते थे जुल्म करो मत, जुल्म सहो मत, जीना है तो मरना सीखो, कदम कदम पर लड़ना सीखो। बस इसी के बाद सीटों के मुद्दे पर चिराग की नाराजगी की चर्चा तेज हो गई, जबकि पूरा एनडीए गठबंधन चिराग की नाराजगी को झुठलाने में लगा हुआ है। आज भारत की बात में हम इसी सवाल का जवाब ढूंढने जा रहे हैं कि आखिर चिराग में कितनी आग है। ना टूटने वाला हूँ ना झुकने वाला हूँ, और डरता तो भैया मैं किसी से नहीं। आजमा ले जितनी ताकत आजमानी है, मैं भी सीना तान के आपके सामने खड़ा हूं। जोशीले भाषण से भीड़ को अपनी तरफ खींचने की ताकत रखने वाला एक नेता। मैं सर पे कफन बांध के निकला हूँ कि जब तक बिहार को विकसित राज्य नहीं बना दूंगा, मैं भी चैन की सांस नहीं लूंगा। ये वादा आप लोगों से करता हूं। बिहार की जमीन पर खड़ा वो युवा चेहरा जो अपने दिवंगत पिता रामविलास पासवान की राजनीतिक विरासत को बखूबी संभाल रहा है। पार्टी टूटी, परिवार टूटा, पर अपने पिता के सपनों को पूरा करने के लक्ष्य को मैंने कभी टूटने नहीं दिया। शानदार व्यक्तित्व और बेहद संतुलित बातचीत। अभी तो महादेव और माता रानी के आशीर्वाद की बहुत जरूरत है। चुनाव के रण में उतरने वाले हैं, उन्हीं का आशीर्वाद नैया पार कराएगा। 43 साल के चिराग पासवान बिहार की राजनीति का वो नाम है जिन्हें नीतीश कुमार की तरह ही तमाम पार्टियां अपने साथ लेने के लिए उतावली दिखाई देती हैं। चिराग जी चुनाव लड़ते हैं तो बिहार के लिए अच्छी बात है। कोई नया लड़का जो जाति पाति की राजनीति नहीं करता है, अगर वो चुनाव लड़ते हैं तो बिहार की राजनीति के लिए अच्छी बात है। घमंड से हर मन से कहता हूँ कि मैं बिहारी हूँ, और ये घमंड मैं हर बिहारी की आंखों में देखना चाहता हूँ। दलित वोट बैंक पर मजबूत पकड़ रखने वाले चिराग पासवान पिछले लोकसभा चुनाव में 5 सीटों पर लड़े और 5 की 5 सीटों पर जीत हासिल की थी। यही वजह है कि बिहार विधानसभा चुनाव से ठीक पहले चिराग पासवान ने बता दिया है कि वो अपने शानदार स्ट्राइक रेट के एवज में ही सीटें मांग रहे हैं।
मैं अपने स्ट्राइक रेट को बरकरार रखना चाहता हूं। लोकसभा में जिस विश्वास के साथ गठबंधन ने सिंगल सांसद वाली पार्टी को 5 सीटें दे दी लड़ने के लिए, और मैं उनके विश्वास पे खरा उतरा। मैंने पांचों की पांचों सीटें जीतकर मैंने उन्हें दी। सिमिलरली इवन इन विधानसभा आई वुड वांट कि मैं कतई कोई ऐसी सीट जबरदस्ती सिर्फ संख्या दिखाने के लिए कि अरे मुझे 5 सीटें ज़्यादा मिलती हैं, मुझे 5 सीटें कम मिलती हैं, मुझे नहीं फ़र्क पड़ता। बट मुझे इस बात का फ़र्क पड़ता है कि मैं जितनी सीटें लूँ मैं उस पर पूरा जस्टिस कर पाऊँ, मैं उन सीटों को जीत कर गठबंधन को और मजबूती दे पाऊँ। लेकिन यकीन मानिए, जितनी मीठी बातें चिराग पासवान कर रहे हैं असल में उतना है नहीं। चिराग पासवान की मांग 36 से 40 सीटों की है। चिराग का कहना है कि 2024 में जीती हुई 5 लोकसभा सीटों के आधार पर 2-2 विधानसभा सीटें मिलनी ही चाहिए। इसके अलावा बाकी सीटें अलग इलाकों में चाहिए ताकि पार्टी का विस्तार हो सके। मैं गठबंधन में एक नमक की भूमिका में हूँ, खाद्य प्रसंस्करण मंत्री हूँ, तो नमक के महत्व को और ज़्यादा समझता हूँ, तो मैं नमक की भूमिका में हूँ और बिना नमक के दाल का स्वाद नहीं आएगा। बात तो बिल्कुल सटीक कही है कि बिहार की राजनीति में चिराग पासवान वो नमक है जिसके बिना गठबंधन की दाल गलने वाली नहीं है। मेरी लड़ाई और कोई नहीं है, अगड़ा पिछड़ा दलित ब्राह्मण किसी से नहीं है मेरी लड़ाई सिर्फ गरीबों के लिए। और इसीलिए एनडीए गठबंधन के तमाम नेता जोर शोर से ये बताने में जुटे हैं कि सीट शेयरिंग पर बातचीत तो चल रही है, लेकिन चिराग पासवान के नाराज होने जैसी कोई बात नहीं है। हमारे यहाँ नेता तय है, नीति तय है, नीयत साफ है, हमारे यहाँ सब कुछ ठीक ठाक है। अपना पक्ष रखते हैं तो लोगों को लगता है नाराजगी है। हर आदमी अपना पक्ष रखता है, हर पार्टी अपना पक्ष रखता है, रखना भी चाहिए। लेकिन ये सब बड़े नेता बैठ के मिल के सब हल निकाल लेंगे। दूसरी तरफ लालू यादव की पार्टी आरजेडी कह रही है कि एनडीए में ऑल इज नॉट वेल। सिर्फ ये जानते हैं कि बिहार की जनता ही नाराज है एनडीए से, इसलिए गठबंधन के सारे दलों को लगता है कि यही मौका है जितना फ़ायदा उठा सकते हैं उठा लें सीट लेने में। बाकी उनका जनता के जन सरोकार के मुद्दों से कोई लेना देना नहीं है। उनका सिर्फ अपना ही इंटरेस्ट है कि उनका फ़ायदा कैसे हो, उनको ज़्यादा से ज़्यादा सीट मिले। जाहिर है सीट पुटवल होगा। तस्वीरें चिराग पासवान के पिता रामविलास पासवान की पुण्यतिथि की हैं, जब चिराग मां के साथ अपने पिता को श्रद्धांजलि दे रहे थे। पुण्यतिथि के दिन चिराग पासवान ने एक्स पर लिखा, पापा हमेशा कहा करते थे जुल्म मत करो, जुल्म मत सहो, जीना है तो मरना सीखो, कदम कदम पर लड़ना सीखो। चिराग की इस पोस्ट को राजनीतिक संदेश के तौर पर देखा जा रहा है और ये माना जा रहा है कि चिराग इस बात का इशारा कर रहे हैं कि वो कम सीटों वाले अन्याय को नहीं सहेंगे और हर कदम पर लड़ाई जारी रखेंगे। तो उन्हें लगता है कि इस बार सफलता उन्हें मिलेगी, क्योंकि इस बार उनका उद्देश्य है कि वो प्रशांत किशोर के साथ गठबंधन कर सकते हैं, एक तीसरा मोर्चा बनाने की कवायद कर सकते हैं। अलग हट करके अगर चिराग पासवान तीसरा मोर्चा बनाते हैं तो निश्चित तौर पर उन्हें सफलता मिलेगी। लेकिन पिछले बार की तरह अगर इस बार भी वो अकेले चुनाव लड़ते हैं तो 2-4 सीट से ज्यादा नहीं जीत पाएंगे। हाँ, ये अलग बात है कि एनडीए को सत्ता से बाहर जरूर कर देंगे। तो चिराग पासवान की यही ताकत है जिस पर वो कॉन्फिडेंस है और बार बार एनडीए को बार्गेन करते हैं, ज्यादा सीट मांगने का दबाव डालते हैं। चिराग के तेवर बिहार के राजनीतिक समीकरणों को हिला रहे हैं, क्योंकि चुनाव की तारीखों का ऐलान हो चुका है। पहले चरण यानी 6 नवंबर को होने वाली वोटिंग के लिए 1 महीने से भी कम वक्त रह गया है। मौजूदा हालात में बिहार के सियासी गलियारों में सबसे ज्यादा चर्चा चिराग पासवान की हो रही है। दरअसल विपक्ष को लगता है कि अगर चिराग पासवान को एनडीए से अलग कर दिया गया तो बीजेपी और जेडीयू के लिए अंधेरा हो जाएगा। और 2020 में चिराग पासवान ऐसा करके दिखा भी चुके हैं, जब वो एनडीए से अलग होकर अकेले विधानसभा चुनाव लड़े थे। हालांकि पिछली बार वो सिर्फ 1 सीट ही जीत पाए थे, लेकिन चिराग पासवान का दावा है कि 2020 और 2025 यानी 5 साल के इस फासले में उन्होंने खुद को और अपनी पार्टी को जमीन पर काफी मजबूत कर लिया है।
युवा एकजुट हो जाए, एकत्रित हो जाए तो राज्य तो क्या, हम लोग देश को दुनिया का सबसे नंबर 1 देश बना सकते हैं। महागठबंधन में तेजस्वी यादव तो वहीं एनडीए गठबंधन में चिराग पासवान की छवि बिहार के एक मजबूत युवा नेता की है, जो इस बार डंके की चोट पर दावा कर रहा है कि वो जीतने की ताकत रखता है। अपनी क्षमता को मैं मानता हूं कि मैं संभवतः अकेले चुनाव लड़के 2020 का मेरा अनुभव है कि मैं शायद कई सीटें नहीं जीत पाऊं, बट 2020 से अभी तक मैंने अपने आप को और बहुत ज़्यादा मजबूत किया, हमारा संगठन बहुत ज़्यादा मजबूत हुआ, हमारे नेता काफ़ी ज़्यादा मजबूत हुए। तो ऐसे में मुझे पता है कि ये इतनी सीटें हैं, अगर मैं अकेले भी अब चुनाव लड़ा तो मैं कम से कम इतनी सीटें तो मैं जीत ही पाऊँगा। चिराग पासवान के नाम पर उनकी पार्टी इतनी ज्यादा उत्साहित है कि उन्हें बिहार का कोहिनूर बताने वाले पोस्टर तक लगाए जा चुके हैं। देखिए, राजद दफ्तर के ठीक सामने जदयू ऑफिस भी बगल में ही है। यहाँ पर एलजेपी-आर के नेता हैं इमाम गजाली शेखपुरा के जिलाध्यक्ष हैं, उनके तरफ से एक पोस्टर लगाया गया है। इसमें देखिए लिखा हुआ है, बिहार मांगे चिराग, तन बदन का नूर है चिराग, बिहार का कोहिनूर है। मतलब चिराग को बिहार का कोहिनूर बताया गया है। अब सवाल ये उठ रहा है कि क्या चिराग को सीएम मटेरियल बताने की यहाँ पे कोशिश की जा रही है? क्या ये लोग चाहते हैं कि चिराग को एनडीए का चेहरा जो है वो घोषित किया जाए, जबकि ये तय है कि नीतीश ही मुख्यमंत्री चेहरा है? यह पोस्टर क्यों लगाया गया है, ये अपने आप में जो है कई तरह के सवाल जो है वो खड़े कर रहा है। चिराग पासवान के चाचा पशुपति पारस ने तो भतीजे के लिए सीएम वाला राग छेड़कर हलचल तक मचा दी थी। अच्छी बात है, बिहार के मुख्यमंत्री बन गए तो सबसे बड़ी खुशी तो मुझको होगी जी कि हमारे परिवार के सदस्य हैं, हमारा भतीजा भी। लेकिन ये बयान तो सिर्फ एक दिखावा है, क्योंकि चाचा और भतीजे के बीच राजनीतिक जंग तो उस वक्त शुरू हो गई थी जब पार्टी दो फाड़ हो गई थी। चिराग पासवान के चाचा पशुपति पारस महागठबंधन का हिस्सा हैं, लेकिन वो भतीजे के खिलाफ हुंकार भर रहे हैं और चेतावनी दे रहे हैं कि चिराग को हराने के लिए अपनी पूरी ताकत लगा देंगे। एक तरफ चाचा की चुनौती है और दूसरी तरफ चिराग सीटों के लिए एनडीए पर दबाव बना रहे हैं, और इन सब के बीच सवाल ये है, चिराग पासवान चुनावी ताल तो ठोक रहे हैं, लेकिन क्या एनडीए गठबंधन उनकी शर्त मानेगा? क्या चिराग को वाकई उनके मन मुताबिक सीटें दी जाएंगी? ये सवाल इसलिए क्योंकि खुद चिराग पासवान भी जानते हैं कि अगर वो विधानसभा चुनाव में एनडीए से अलग होकर उतरेंगे तो गठबंधन का नुकसान तो होगा ही, वो भी अपना कुछ खास फायदा नहीं कर पाएंगे। ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि 2020 विधानसभा चुनाव में चिराग पासवान ने 135 सीटों पर अकेले चुनाव लड़ा था, लेकिन वो सिर्फ एक सीट ही जीत पाए थे और उन्हें सिर्फ 5.3% वोट मिले थे। तो पिछली बार कुछ खास वो नहीं कर पाए थे, लेकिन उन्होंने नीतीश कुमार की पार्टी को जरूर हरा दिया था। तीसरे नंबर की पार्टी बन गई थी जनता दल यू, वो सिर्फ चिराग पासवान की वजह से हुआ था। उनका सिर्फ एक ही विधायक जीत सका, लेकिन कोई आधा दर्जन सीटों पर वो दूसरे नंबर पर रहे, और ये एक बड़ा रिमार्केबल अचीवमेंट था कि वो कोई किसी भी सीट पर उनके उम्मीदवारों की जमानत जब्त नहीं हुई। और उसके बाद जब लोकसभा चुनाव लड़े तो 100% उनका स्ट्राइक रेट रहा। 5 सीटों पर वो उनके 5 सीटें मिली, 5 एमपी जीत गए। इसलिए वो उस स्ट्रेंथ पर अपना उस आधार पर वो चाह रहे हैं, समझ रहे हैं कि हम इस बार कुछ कमाल कर सकते हैं। चिराग पासवान सिर्फ एक मांग करता है, वो है बिहार को फर्स्ट और बिहारियों को फर्स्ट बनाने की। चिराग की मांग ना किसी पद को लेकर है, ना किसी से नाराजगी को लेकर है, ना किसी की सीटों को लेकर है। बिहार को फर्स्ट बनाने के संकल्प के साथ निकला हूं, उसी लक्ष्य के साथ हम लोग इस चुनाव में जाएंगे। सीधे तौर पर समझा जाए तो ये बेहद सामान्य प्रक्रिया का हिस्सा है, जब चुनाव के वक्त छोटे दल बड़ी पार्टी से अपनी हिस्सेदारी मांगते हैं और ये बात बड़े दल स्वीकार भी करते हैं। चिराग पासवान मांझी जी हमारे पार्टी के लीडर हैं गठबंधन के, उनका मांगना नहीं मांगेंगे तो कौन मांगेगा? आएगा तेजस्वी हमसे मांगने के लिए। हालांकि कई बार नीतीश कुमार की खुलकर आलोचना कर चुके चिराग पासवान ये बात स्वीकार कर चुके हैं कि वो उनके ही नेतृत्व में बिहार का चुनाव लड़ेंगे। मैं पुनः क्लियर कर देता हूं कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में हम लोग चुनाव लड़ रहे हैं। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी एक बार फिर 2025 बिहार विधानसभा चुनाव परिणामों के बाद मुख्यमंत्री पद की शपथ लेंगे।
चिराग पासवान विश्वास से भरे हुए हैं क्योंकि पिता रामविलास पासवान के निधन के बाद पिछला लोकसभा चुनाव उनकी पहली परीक्षा की तरह था, लेकिन 100% स्ट्राइक रेट के साथ चिराग ने इस चुनाव से खुद को साबित करने का काम किया। मैं चिराग पासवान ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा। चिराग पासवान मोदी सरकार में खाद्य प्रसंस्करण मंत्री हैं और पहली बार केंद्र सरकार में मंत्री बने हैं। बीजेपी को केंद्र में उनके समर्थन की जरूरत है, इसीलिए वो एनडीए के दुलारे बने हुए हैं। मैंने कहा कि मैं देखता हूं कि चिराग जब पार्लियामेंट चलती है वो पूरे दिन सदन में बैठता है। सॉरी, मैं जरा तूतारी कर देता हूं कि मैंने उसको बेटे की तरह देखा है, वरना वो हमारे माननीय सांसद है। पूरा समय पार्लियामेंट में वो बैठते थे 14 से 19। मैंने कैबिनेट में कहा, मैंने कहा देखिए भाई, इस बच्चे में सीखने की, जानने की इतनी लगन है, वो एक एमपी के रूप में इतना कोशिश कर रहा है सीखने की, और मैं मानता हूं एक सांसद के रूप में चिराग सफल सांसद है। आपके इस बिहार के सच्चे प्रतिनिधि है। केंद्र में मोदी सरकार को चिराग पासवान की जरूरत है तो बिहार में दोनों को एक दूसरे की, क्योंकि ये भी सच है कि एनडीए का हिस्सा होने की वजह से पार्टी लोकसभा में बेहतर प्रदर्शन करती रही है। 2009 लोकसभा चुनाव में रामविलास पासवान की पार्टी ने एनडीए से अलग होकर 12 सीटों पर चुनाव लड़ा था, लेकिन वो एक भी सीट नहीं जीत पाई थी। जबकि 2010 विधानसभा चुनाव में लोक जनशक्ति पार्टी आरजेडी के साथ 75 सीटों पर लड़ी, लेकिन सिर्फ 3 सीटें ही जीत पाई थी। 2015 की ही बात आपके सामने रख देते हैं, जहां एनडीए के साथ 42 सीटों पर चुनाव लड़ा, लेकिन सिर्फ 2 सीटें मिली। जबकि पिछले विधानसभा चुनाव में तो चिराग पासवान सिर्फ 1 सीट ही हासिल कर पाए थे। यानी विधानसभा चुनाव में चिराग की पार्टी गठबंधन में शामिल रही हो या फिर गठबंधन से बाहर रही हो, वो कोई कमाल नहीं कर पाई है। वैसे इस बात पे भी कोई शक नहीं है कि बीतते वक्त के साथ चिराग पासवान ने खुद को बिहार के एक सशक्त युवा नेता के तौर पर स्थापित किया है। एबीपी न्यूज आपको रखे आगे।